मुंह खोलो। बस डन। इसको ऐसे थोड़ा मुंह खोलना आपको। रिलैक्स, प्लस मुंह खोलेंगे। रिलैक्स, एकदम रिलैक्स छोड़ेंगे। थोड़ा मुंह खोलना है टीम से, और थोड़ा मुंह खोलेंगे। रिलैक्स, रिलैक्स, टोटली रिलैक्स, रिलैक्स। बस थोड़ा और, एक और, बस। और थोड़ा, बस। हो गया। देखिए अभी अभी दांत की जिंदगी में देख रही होंगी।